हैं आप सभी लोग। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। सो गाइस, आज हम दोबारा से खेलने वाले हैं इंडियन व्हीकल सिमुलेटर 3D। ठीक है भाई। सो गाइस, आपने पार्ट 1 में देखा होगा कि हमने उठाई थी स्मॉल ट्रॉली, पर गाइस आज हम लगाने वाले हैं ट्रैक्टर पे टोचन। ठीक है गाइस, तो चलिए मिलते हैं आपसे ट्रैक्टर के टोचन की जगह पर। सो गाइस, पहुंचने ही वाले हैं हम ट्रैक्टर के टोचन पर। बस भाई ग्राउंड पर करेंगे, तो गलत जगह पर आ गए भाई। यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर भाई, यहाँ पर ड्रिल पे नहीं करते हम। भाई ये प्लेयरों से नहीं करेंगे, स्वराज 855 से करेंगे। देखो जैसे ये सेम है ना, वैसे ही सही। भाई साहब देखो, मिलते हैं आपसे तैयार होने को। गाइस हो चुका है अपना स्वराज 855 रेडी। तो गाइस चलो चलते हैं, इसे टोचन करवाते हैं। सीधा खड़ा हो, ये बात। अच्छे बच्चे कैसे टोचन किंग जैसे। भाई टोचन लगाने के बाद मिलते हैं। सो गाइस हो चुका है अपना जॉन डियर और स्वराज रेडी टोचन के लिए। देख सकते हो भाई कैसे लग रहे हैं दोनों। भाई साहब हो चुका है अपना सारा सामान सही भी। भाई देख सकते टोचन नहीं लगा भाई। चलो तो भाई टोचन भी लगा दिया। ये हो गया जॉन डियर पे स्टैंड। देखो भाई, देखो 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 भाई, नीचे बैठ जा। टोचन किंग नाच रहा है गाइस। अरे भाई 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 भाई, इससे एक जगह बैठा नहीं जा रहा क्या? तो गाइस चलो करते हैं टोचन को चालू। पहली पावर लगा दी हमने जॉन डियर पे। स्वराज भी फुल पावर है, देख सकते हो। स्वराज ने भी स्टैंड मारा भाई, ले गया इसे खींच। तो भाई साहब क्रैश। भाई हमने जॉन डियर पे भी पावर लगा दी है, ये देख सकते हो। भाई साहब, भाई निकल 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 निकल। भाई क्या हो गया, ये फंस गए। गाइस ये हुआ है कुछ भाई, फोटो में जैसे था ना वैसा नहीं हो पा रहा भाई। यही है जॉन डियर पे जो फोटो लग रही है ना निशु भाई के टोचन की, वो ही लग पाई नहीं है। देखो ऐसी कुछ है। तो भाई हमारी अलग ही हो गई भाई। चिपक रहे हैं डीजे भाई। हो जा यार एक बार निशु भाई की याद में। भाई स्वराज से करके देखें, स्वराज को बिठाना पड़ रहा है भाई। हो गया हो गया हो गया हो गया भाई, एक बार तो हो गया। चलो भाई, ये देखो इसमें फंस रहे हैं मिट्टी में। देखो मिट्टी में फंस रहेंगे भाई। जॉन डियर से खिंचवा देते तो भाई। देखो यार पूरे ट्रैक्टर आई। भाई स्वराज तो बंदी हो गया लो पूरा। देख लो यार, स्वराज तो बंद पड़ा है बिल्कुल ही। है इसका म्यूजिक सिस्टम हटा देते हैं। सो गाइस हो चुका है अपना स्वराज का म्यूजिक सिस्टम का नाश। अब देखो हमारे जॉन डियर पे तो पावर लग जाएगी भाई। देखो उठ गया भाई। कहाँ जा रहा है? स्वराज के साथ रहना है तेरे को। भाई इधर क्यों नहीं जा रहा? अरे मैंने तो स्टार्ट नहीं करा था ना टोचन। भाई रोको रोको रोको। सो गाइस टोचन को करते हैं बाय बाय। सो गाइस एक बात बतानी है आपको, पार्ट 1 में देखा होगा हमने ली थी स्मॉल ट्रॉली, पर गाइस आज हम सॉरी। सो गाइस उस दिन हमने ली थी जॉन डियर से, पर आज लेंगे स्वराज 855 से। जॉन डियर देखते रहेगा।
चलो जॉन डेयर से भी निकलवा देंगे, स्वराज से भी। स्वराज लेगा छोटी, ये भी लेगा छोटी। तो गाइस चलो चलते हैं। गाइस मिलने के बाद मिलते हैं वहाँ पर मिट्टियों। तो गाइस पहुँच तो गए हैं बस। देखो भाई अपने जॉन डेयर को कैसा लग रहा है भाई। स्वराज अभी पीछे ही है, ले आएंगे, कोई नहीं, आगे है भाई। स्वराज को भी बुला लेते हैं। ले वो अपना स्वराज आ गया, जॉन डेयर आ गया, ट्रॉली नहीं आई, ट्रॉली नहीं आई, ट्रॉली लाते हैं। सो गाइस आ चुके हैं बोली स्वराज पे, जॉन डेयर पे। चलो तो करते हैं स्टार्ट। सब काम में देरी किसकी बस इसमें लगता है मुझे पावर जॉन डेयर में। स्वराज तो ऐसे खींच जाता है यार। देखो मार दिया इसने स्टंट अपना एक भाई। ये मारा स्टंट, ये मारा भाई, गया इधर गया भाई, सीधे जाना है तेरे को। मुड़ गया भाई। ये क्या हो रहा है यार, मुड़ जाना। मुड़ नहीं रहा, ले हो भाई, मुड़ ही नहीं रहा। ये क्यों नहीं मुड़ रहा यार, परेशानी है भाई। निकल गया जॉन डेयर अपना आसानी से भाई। थोड़ी सी मेहनत लगी और निकल ही नहीं रहा। कभी इधर को नाच रहा है यार। अरे भाई बंद हो जा यार। बस भाई अब निकालते हैं स्वराज को। वो खड़ा अपना जॉन डेयर, ये रहा अपना स्वराज, देख सकते हो। देखो स्वराज 855 दे बोले यार ने तो भाई सामने अभी स्टंट मार दिया। चल लेना, हम स्टंट मारता है स्वराज, ज़्यादा कूदता रहता है भाई एक जगह चल ले यार। चल भाई यार चल लेना। चल गया भाई। थोड़े बहुत स्टंट मारेंगे यहाँ पर स्वराज। ये देखो भाई टायर दिख रहे हैं, अब निकल गए। भाई देखो स्वराज में इतनी पावर होती है, जाती हुई ट्रॉली को नहीं खींचते हुए आया भाई। खड़े हो जाओ दोनों शेर। भाई देखो अपने स्वराज को, जॉन डेयर को कैसे लग रहे हैं। सो गाइस आपने देख रहा था हमारी जॉन डेयर पे कैसी निकली थी, मुश्किल से निकली थी ट्रॉली। स्वराज पे थोड़ी सी मुश्किल थी। तो भाई आप चलते हैं भाई हम जाते हैं अब अपने लिए एक चीज़ लेने, वो दिखाएंगे भाई। हम स्वराज को तो छोड़ लें अभी, स्वराज पर अब वीडियो लेंगे थोड़ी देर में हम, क्योंकि ये जा रहे हैं भाई कहाँ। हम जा रहे हैं भाई थार। तो भाई थार से हम जाएंगे फिर मॉडिफिकेशन करवाने। मॉडिफिकेशन करवा के भाई आना पड़ेगा। तो भाई लगती तो है देरी, तो भाई भाई जो आपको आवाज़ आई थी ना, ये अभी आ रही थी जो आवाज़, इसे इग्नोर करना, ठीक है। और जब मैं इतनी देर से ये कह रहा था जाने वाले, तो भाई इस वीडियो को पहले तो एक बार भाई चैनल डाउन चल रहा है भाई। ये क्या है 153 सब्सक्राइबर करके कोई भी सब्सक्राइब नहीं करे भाई। चैनल डाउन चल रहा है हमारा, इसलिए धैं लाइक एंड सब्सक्राइब करो धैं। चलो तो गाइस थार लेने के बाद मिलते हैं आपसे। तो गाइस सरप्राइज इज रिवील। तो भाई वो खड़ी और ये आ गई। 3, 2, 1। तो भाई अपनी थार आ चुकी है, अपना जॉन डेयर आ चुका है। स्वराज पे वीडियो नहीं आने की, तो स्वराज है भी नहीं अभी।
चलो तो भाई थार लेके पहले चलते हैं भाई घर। सॉरी घर नहीं, राइट पर। ये देखो ये देखो, कम ऑन भाई कम ऑन भाई। गई बच गए, पेड़ में जाते बचे। अब ये जाएंगे अब सीधे भाई, कारी आड़ी होता है कुछ भी। अरे गाड़ी गई, गड्ढे चोड़े चोड़े तैयार, टायर आनी है भाई। ये गाना गा रहा हूँ मुझसे। सो गाइस पहुँचने ही वाले हम, राइड करके के बाद भाई आने के बाद राइड पूरी करके भाई जॉन डेयर के पास चलते हैं। बस भाई एक राउंड रह रहा है। तू चंडीगढ़ की छोड़ी मैं हरियाणा का जाट रे, ना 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 ना। और नोट कमाए दुनिया न त्रियान भाई चारा न, नीले नीले फोल्ड अप, नीले नीले फोल्ड अप तेरे यार तेरे जमींदारा ने, रेंज रोवर पे गिड़ी लग रेजा फूल मचाना ने। गोरा गोरा रंग बिल्लो का कोई करवा देना तो गाइस चलो चलते भाई। बस पहुंचने वाले वो खड़ा अपना जॉन डियर और आ रही अपनी थार। बाइक क्रैश हो सकता है। गया भाई, गया क्रैश गया। ओ भाई साहब भाई गई। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है भाई। आपने पार्ट 1 में देख लिया था, ये पार्ट 2 है भाई। इसके और भी पार्ट आ सकते हैं, इसलिए भाई मिस मत करना यार। भाई चैनल डाउन चल रहा है तो भाई आपको लाइक एंड सब्सक्राइब मारना है बहुत तेज। और भाई जितना हो सके उतनी बार ये वीडियो देखनी है, ठीक है। सो गाइस इस वीडियो में बाय। गाइस अभी मैंने जो बोला था ना, सो गाइस इस वीडियो में इतने। तो गाइस अब भाई बाय बाय टाटा।